أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمام ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروراں حامی بے قسم قائد الانبیاء محبوب کبریا احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ بارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت محتشم سامعین حضرات، ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا 40واں سال۔ تقریباً ایک سال سے زائد عرصہ سے ہمارے موضوعات جمعہ میں ماہانہ ایک موضوع سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ہوتا ہے، اور ترتیب کے ساتھ ہمارا موضوع سلسلہ وار 40واں سال تک پہنچ چکا ہے۔ گزشتہ موضوع بھی 40واں سال سے منسلک تھا، آج کا موضوع بھی اعلان نبوت والا سال کہ جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نبی ہونے کا اعلان کیا، اسی کے ایک حصے سے منسلک ہے۔ آئندہ سیرت کا موضوع بھی انشاءاللہ تبارک و تعالی 40واں سال سے ہی متعلق ہوگا۔ آج کی گفتگو اس حوالے سے ہے کہ جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی عمر مبارک کے 40واں سال میں طبقات ابن سعد کی روایت کے مطابق 18 رمضان المبارک کو پیر کے دن اپنے نبی ہونے کا اعلان کرنے والے تھے، اس وقت کائنات میں دور دراز تک جن و بشر میں، شجر و حجر میں، خشک و تر میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی خوشبو پہنچ چکی تھی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے کائنات میں اس اعلان کے لیے بہت سے اہتمام کر دیے تھے۔ گزشتہ موضوع اس سے منسلک تھا کہ آسمان پر کیا تبدیلیاں ہوئیں اور کس طرح آسمان کے اسرار و رموز کو شیطانوں سے محفوظ کر دیا گیا جو اس سے قبل جاتے تھے اور باتیں چوری کر کے لے آتے تھے، لیکن اس آخری اور جامع شریعت کے لیے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس زبان کو عرش کا نمائندہ، واحد نمائندہ قرار دینے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس قدر آسمانوں پہ پہرا لگا دیا کہ اب کوئی شیطان یہ نیچے والے آسمان کے قریب جا کے کسی بات کو چوری کرنے کی،
تاب نہ لا سکا اور جو بھی جاتا ہے اسے سزا ملتی اور اسرار و رموز عرش اور افلاک کا تمام تر علمی سلسلہ ان کی دسترس سے محفوظ ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی فرش پہ بیٹھ کے عرش کی خبریں دی ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اعلان نبوت فرماتے ہیں تو اس سلسلہ میں ہمیں ذخیرہ حدیث میں مختلف قسم کی ایسی گواہیاں ملتی ہیں کہ بہت سے لوگوں کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف خوابوں میں کروایا گیا اور بہت سے لوگوں کو دیگر مخلوقات کی طرف سے اس بارے میں نشانیاں بتائی گئیں۔ کائنات کا ذرہ ذرہ بول رہا تھا۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت کریم بن فاتق رضی اللہ تعالی عنہ اپنے اسلام لانے کا واقعہ بیان کرتے ہیں۔ ابن جوزی نے الوفا میں اس کو لکھا ہے کہ کریم بن فاتق کہتے ہیں میری بکریاں گم ہو گئیں اور میں ان کو تلاش کرنے کے لیے اپنے علاقے سے کافی دور نکل گیا۔ رات کا وقت آ گیا، میں واپس نہ لوٹ سکا۔ جب رات کا اندھیرا چھا گیا اور میرے لیے واپسی مشکل ہو گئی تو اسی جنگل میں میں نے رات بسر کرنے کا ارادہ کر لیا، لیکن خوف و ہراس کی وجہ سے مجھے چین نہیں آ رہا تھا تو میں نے زور سے ایک آواز دی، اس تو بسید حاضل وادی من صفحا ایہا، اس وادی کا جو سردار ہے میں اس کی پناہ چاہتا ہوں، اس کی پناہ میں اپنے آپ کو دیتا ہوں تاکہ اس وادی کی صفحا سے میں اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکوں۔ یہ ان کا اس وقت کا ایک دستور تھا کہ ایک ایک علاقے کا جو چودھری ہے، سردار ہے، اس کی لوگ پناہ لے لیتے تھے اور پھر اس کے لٹیروں سے وہ محفوظ ہو جاتے تھے۔ تو اس طرح کی بالآخر حضرت کریم بن فاتق نے عہد جاہلیت میں آواز بلند کی تو کہتے ہیں مجھے ایک آواز جواب میں ملی، اذ باللہ ذی الجلال والمجد والنعماء والافضال، کہ تو علاقے کے سردار کی پناہ کیوں مانگتا ہے، تو اس کی پناہ مانگ جس نے سب سرداروں کو پیدا کیا ہے۔ اس باللہ ذوالجلال خدا کی پناہ تو مانگ جو تجھے ہر خطرے سے محفوظ کر لے، جو تجھ پہ پہلے بھی انعام کرتا ہے اور اب بھی وہ تمہیں بچا لے گا، وہ مجد والا ہے، بزرگی والا ہے، نعمتوں والا ہے، فضل والا ہے۔ ان تین باتوں کا اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں مجھے جواب جب ملا تو میں حیران ہو گیا کہ یہ اللہ کی توحید اور اللہ کی پناہ کی طرف جو مجھے دعوت دی جا رہی ہے، اس وقت اس ماحول میں کون سی ایسی طاقت موجود ہے جس نے مجھے اس طرف متوجہ کیا ہے اور میرے ضمیر کو جھنجھوڑا ہے۔ کہتے ہیں میں نے ہے تعجب کی حالت میں بولا اور میں نے کہا کہ جو آواز مجھے آئی ہے مجھے وہ رہنمائی کرے کہ میں کس کی وساطت سے خدا کو ڈھونڈ سکتا ہوں اور میں کس کے ذریعے سے خدا کی پناہ میں آ سکتا ہوں، وہ کون ہے جو مجھے خدا کا پتہ بتائے گا۔ تو کہتے ہیں دوسری آواز مجھے یہ آئی، حاضر رسول ذوی الخیراتی، یہ مکہ شریف میں ایک رسول ہیں جو کہ خیرات والے ہیں، یدعو الی الجنت والنجاتی، جو ان کے پاس پہنچتا ہے وہ نجات پا جاتا ہے۔ میں نے جب یہ پوچھا کہ مجھے اللہ کا پتہ کون دے گا اور مجھے دنیا کے اوہام سے کون بچائے گا تو میری ہاتف نے یہ رہنمائی کی، حاضر رسول یدعو الی الخیراتی، کہ اس حرم میں ایسے رسول مبعوث ہو گئے ہیں، انہوں نے اعلان نبوت کر دیا ہے، وہ لوگوں کو جنت کی بھی دعوت دیتے ہیں، نجات کی بھی دعوت دیتے ہیں، جو ان کے پاس چلا جاتا ہے ان کی دعوت کو قبول کر لیتا ہے وہ دنیا کے دکھوں سے بھی بری ہو جاتا ہے، عقبہ کے عذاب سے بھی بچ جاتا ہے، وہ لوگوں کو اللہ کی فردوس کا مہمان بنانے والے ہیں۔
कहते जिस वक्त मैंने ये सुना तो सुबह जू ही नूर फैलता गया और सुबह तुलू होती गई, मैं रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और ये एक नया सिलसिला चल रहा था ईमान और नूर का। उस माहौल में होते हुए भी अभी मुझे तारुफ नहीं था कि ऐलान हो चुका है। मुझे इस तरह कुदरत ने मेरी रहनुमाई की, जिस वक्त मैं पहुंचा तो लोग अभी पूछ रहे थे कि किस लिए आए हो, क्या करने आए हो और नजरिया क्या है, क्या कुछ देख के मानना चाहते हो। कहते मेरे जज्बात बोल बोल के कह रहे थे चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। मैंने रात जो कुछ देखा है हजरत करीम बिन फातिक रजी अल्लाह ताला नो कहते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते हुए मैंने वो दायमी अमानत वसूल कर ली जिसका ऐलान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे। तबरानी ने लिखा है कि हजरत अमर बिन मुर्रा जुहनी रजी अल्लाह ताला अन्हो वो कहते हैं अहदे जाहिलियत में मैं मक्का शरीफ आया हुआ था और जो जाहिलियत का हज था उस हज में मैं शरीक था। मैं मक्का शरीफ में रात को सो गया फराई तो फिल मना में मैंने ख्वाब में देखा अन्ना नूरन कद सता मिनल हरमी हत्ता वसला इला जबल यसरब के एक नूर काबा शरीफ से उठा है और वो फैलते फैलते मदीना शरीफ के पहाड़ों तक पहुंच गया है। उस नूर को उसकी किदली को और उसकी ज्यापाशियों को मैंने देखा, वो नूर खामोश नूर नहीं था, उस नूर से एक आवाज भी आ रही थी। उस नूर से क्या आवाज थी, कहते नूर से ये लफ्ज मैंने सुने उन कोशत तिजुलमा अंधेरे खत्म हो गए हैं वह साता अध्या और नूर फैल गया है वह बोएसा खातमुलंबिया और रसूलों के सबसे आखिरी रसूल जो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने अपनी नबूवत का ऐलान कर दिया है। कहते ये एक चमक थी जो कि मैंने जबले यसरब तक फैलती देखी और उसका ये ऐलान था जिसमें ये कहा जा रहा था अंधेरे खत्म हुए नूर आ गया, अंधेरे अपनी मौत आप मर गए सवेरे आबाद हो गए। इस वास्ते कि अल्लाह ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनको आखिरी नबी बनाया था आज उन्हें अपने नबी होने का ऐलान करने का हुक्म दे दिया है। कहते फिर थुम्मा अबाइदात नुखरा एक नई चमक निकली वो कहां तक पहुंची, कहते हत्ता रई तो कुसूर अल हीरा यहां तक कि हीरा की सल्तनत के मैंने कसर देखे उनके मोहल्लात देखे वाबियद अल मदाइन और मदाइन का व्हाइट हाउस मैंने अपनी आंखों से देख लिया। मैंने हीरा की सल्तनत भी जाके देखी है और मदाइन के उस महल को भी देखा है। इराक के जो कदीम खंडरात हैं उनमें ये तहजीबें अब भी महफूज हैं। तो मक्का शरीफ में ये अमर जोहनी हज करने हुए आकरने के लिए अहद जाहिलियत में आए हैं जो उनके उस वक्त राह रस्म थे हज का उनका भी एक तसव्वुर था। कहते मैंने ख्वाब में देखा है पहली चमक जबले यसरब तक पहुंची थी, दूसरी जो है वो हीरा की सल्तनत तक पहुंची है और ये उस वक्त की बड़ी ताकतें थी और बड़ी पावरफुल हुकूमतें थी और मैंने मदाइन के महल्लात देखे हैं और इससे ये आवाज आ रही थी कद कोसिरतिल असनाम वह जहर अल इस्लाम बुत टूट गए हैं इस्लाम का जहूर हो चुका है। मैं ख्वाब में देख रहा था अहदे जाहिलियत का फर्क था और मुझे इस सिलसिले में कोई तारुफ नहीं था कि अभी मजीद कोई इनकलाब आने वाला है और कोई ऐसी सुबह है जिसका जहान इंतजार कर रहा है। मैं चला गया मक्का शरीफ से, जब मैं घर पहुंचा मुझे पैगाम मिला कि मक्का शरीफ से ऐलान नबूवत हो चुका है। मैंने जो ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुना मुझे फिर वो ख्वाब सामने आ गया, मैं हाजिर खिदमत होते हुए सरकार के कलमे के गुण गाने लगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐलान नबूवत एक मुनफरिद ऐलान नबूवत है जो ऐलान मक्का शरीफ में हो रहा है लेकिन बगैर एडवर्टाइजमेंट के और जराया बलाग के बैक वक्त वो ऐलान यमन में भी सुना गया है, वो शाम में भी सुना गया है, वो ओमान में भी सुना गया है,
पूरी दुनिया में वो ऐलान सुना गया है और इस पर बाकायदा गवाहियां मौजूद हैं कि वहां से लोग सुन के आए हैं और सरकार के कदमों में गिर पड़े हैं। उसदुल गाबा में यह बात मौजूद है कि सैयदना सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु उस वक्त यमन में थे जिस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया। तो कहते हैं मैं शेख अज़द के पास यमन में बैठा था। अज़द कबीले का बहुत बड़ा शायख था और हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु का उसके बारे में नजरिया यह है कि वो आसमानी किताबों का माहिर था और बहुत बड़ा आलमी दीन था। कहते हैं मैं जब उसके पास गया तो मुझे देखते ही शेख अज़द ने पूछा अहरमीयुनंता, क्या तुम अहले हरम में से हो? तो मैंने कहा नाम हां मैं हरम शरीफ से मक्का शरीफ से आया हूं। तो फिर उन्होंने पूछा अकर्शियुनंता, क्या तुम्हारा ताल्लुक खानदाने कुरैश से है? तो मैंने कहा नाम मेरा ताल्लुक खानदाने कुरैश से है। तीसरा सवाल ये किया, कहने लगी अतैमीयुनंता, क्या तुम कुरैश की शाख तैम बिन मुर्रा से ताल्लुक रखते हो? तो मैंने कहा नाम हां मेरा ताल्लुक तैम बिन मुर्रा से है। तो कहने लगे अतक्षेफुली बतना का, क्या आप मेरे लिए अपने पेट से कपड़ा उठाएंगे? जब चौथा सवाल उन्होंने किया तो सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अनु महसूस कर गए कि ये मेरे अंदर से कुछ तलाश कर रहे हैं, इन्हें किसने बताया है कि मैं हरम से आया हूं और इनके पास क्या शनाख्त थी कि मैं कुरैश से हूं और इन्हें कैसे खुशबू आई है कि मैं तैम बिन मुर्रा से ताल्लुक रखता हूं और इन्हें कैसे खबर है कि मेरे पेट पे क्या लिखा है और क्या नक्श मौजूद है? फरमाया तुम पहले मुझे यह बताओ कि तुम्हारा मकासद क्या है सवाल के। तो हमने तीन सवाल किए, मैंने तीनों का जवाब दिया, लेकिन ऐ शेख अज़द आप वजह बयान करें कि आप मेरे पेट की क्या निशानी देखना चाहते हैं, मुझे क्यों ये कह रहे हैं कि मैं पेट से कपड़ा उठाऊं? तो कहने लगे कद आलिम तो फिल इल्म सही है अन्न नबीयन युबासु फिल हरम, मैंने ये इल्म सही में पढ़ा है कि एक नबी हरम से मबरूस होंगे, हरम शरीफ से वो ऐलान नबूवत करेंगे। युआविनु अला अमरी फतन व कहलू, जिस वक्त वो ऐलान नबूवत करेंगे तो उनका झंडा लेके चलने वाले सरे सरिस दो आदमी होंगे, एक अधेड़ उम्र का होगा और एक बिल्कुल नौखेज उम्र में होगा। जो अधेड़ उम्र का है उसकी अलामत यह है नहीफुल बदन होगा, सफेद रंग का होगा, वह फौक सुर्रते ही शामा, उनकी नाफ के ऊपर तिल का निशान होगा, वाला फख्ज़िल युसरा अलामा, और बाएं रान पर भी निशान होगा। जो नौखेज उम्र के हैं मैं उनको भी देख नहीं रहा, लेकिन जो दूसरे हैं झंडा पकड़ने वाले बड़े इंसान, उस माहौल के लगता है मुझे वो तुम हो और मैं वो निशानी देखना चाहता हूं, क्योंकि मैंने इल्मे सही में पढ़ा है कि उनके रान पर भी एक अलामत है और नाफ के ऊपर एक निशान है। रान वाली अलामत तो मैं देख नहीं सकता, लेकिन जरा कपड़ा उठाओ मैं पेट देखूं ताकि मुझे पता चल जाए कि अल्लाह ने तुझे कैसा इंतखाब कर लिया है। हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु का मकाम देखिए, कुतुबे साबिका में उनका तज़किरा देखिए और पहली इल्मी शख्सियात के हां उनकी शख्सी खद्दोखाल देखिए, कैसा तारुफ सरकार के सदके में उनका भी हो चुका है। कहते हैं इस वक्त मैंने कपड़ा उठाया तो कहते हैं और रब्बिल काबति अंता, मुझे रब्बे काबा की कसम वो तुम ही हो कि जिस वक्त नबी आखिरुज़्ज़मान ऐलान नबूवत फरमाएंगे तुम उनका झंडा लेके चलोगे, तुम्हें खुदा ने उनके लिए मुंतखब कर रखा है। ये खबर शेख अज़द ने हजरत सैयद सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु को दी है और कहा इसी पे कायम रहना, जो तुम्हारे पास नूर मौजूद है और तुम्हारी उनसे दोस्ती कायम है इसी सिलसिले को बरकरार रखना, मैं तुझे ये खुशखबरी सुना रहा हूं, अल्लाह तुझे उनका ऐसा फैज़ अता फरमाएगा हमेशा तुम्हारी इंफरादियत बाकी रहेगी और बरकरार रहेगी। हजरत सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं मैं कई दिनों तक यमन में मौजूद रहा, जब मैंने वापसी का इरादा किया तो फिर मैं शेख अज़द के पास पहुंचा, मैंने कहा मैं वापस जा रहा हूं, अगर कोई पैगाम हो उस पैगंबर के नाम जिनकी आपने खुशखबरी सुनाई है
جب میں آیا تھا تو اس قسم کا کوئی اعلان نہیں ہوا تھا، اس وقت ماحول کچھ اور تھا اور آپ نے مجھے کچھ اور بتایا ہے، کیا کوئی پیغام دینا چاہتے ہو تو مجھے دے دو۔ تو وہ شیخ عز کہنے لگے، میں صرف پیغام نہیں دینا چاہتا، میں نے ان کا قصیدہ لکھا ہے اور وہ قصیدہ سنانا چاہتا ہوں۔ احامل انی ابیاتن قلتھا فیہ، کیا تم میرے وہ شعر لے جاؤ گے؟ احامل انی ابیاتن، وہ میرے ابیات، میرے شعر جو کہ میں نے ان کی شان میں لکھے ہیں، کیا تم جا کے ان کو سنا دو گے؟ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، ہاں ضرور پہنچاؤں گا۔ اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شریف میں اعلان نبوت کر رہے ہیں، یمن تک خوشبو پہنچ چکی ہے اور یمن میں جو کچھ باتیں ہو رہی ہیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شریف میں مطلع ہے کہ کیا ہو رہی ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، جب میں واپس پہنچا تو مکہ شریف کے باہر جو مکہ شریف کو اس وقت کے ستون تھے جاہلیت کے، بڑے بڑے رئیس اور سردار لوگ سارے میرے استقبال کے لیے کھڑے تھے اور کہنے لگے، ابو بکر یتیم و ابی طالب یزعم انہ نبی، وہ ابو طالب کے یتیم بھتیجے، ان کو وہم ہو گیا ہے کہ وہ اللہ کے نبی ہے، آپ چونکہ ان کے دوست ہو ہم نے ابھی تک کوئی ایکشن نہیں لیا، آپ پر بات چھوڑی ہے، انت النہایا و انت الکفایا، تجھ پہ بات ختم ہے، جو فیصلہ تم کریں گے ہم وہ تسلیم کر لیں گے، لیکن دیکھو تو صحیح بھلا یتیم کیسے نبی ہو سکتا ہے۔ ساتھ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ فیصلہ آپ پہ چھوڑا ہے، اور یہ بھی تاثر دینے کی کوشش کر رہے تھے کہ فیصلہ ہمارے حق میں کرنا، ان کے حق میں نہ کرنا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو اس طرح بہکاوے میں لانے والوں کو کیا خبر تھی کہ لوح محفوظ پہ ان کا نام محبوب کے غلاموں میں لکھا جا چکا ہے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے، مجھے ان سے ملنے تو دو، ان سے پوچھنے تو دو، انہیں دیکھنے تو دو کہ وہ دعویٰ کیا کرتے ہیں اور کیا فرما رہے ہیں۔ فوراً وہاں پہنچے جس کو حجرہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کہا جاتا تھا، سرکار تشریف فرما تھے۔ سیدہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے پہ پہنچے، اپنے حاضر ہونے کے لیے خبر دی ہے، محبوب علیہ السلام بہر تشریف لائے ہیں، فرمایا ابا بکر، اے ابو بکر تم گواہ ہو جاؤ، انی رسول اللہ الیک و الناس جمیعا، مجھے خدا نے تمہارا رسول بھی بنایا ہے اور ساری انسانیت کا رسول بھی بنایا ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو پہلے ہی مائل بہاک ہیں اور انتخاب بڑا پرانا ہے، لیکن سوال کیا کہ جو رستے میں ملے ہیں میں ان کو بھی جواب دوں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما دلیلوں کا، اس پر آپ کی دلیل کیا ہے؟ حالانکہ یہ وہ صدیق اکبر ہیں جن کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، میں نے جس پر بھی اسلام پیش کیا اس نے کچھ وقت چاہا یا سوچ بچار کے لیے کچھ وقت اس نے اپنے آپ کو مصروف رکھا، مگر ابو بکر وہ ہیں، ایک لمحے میں میں نے دعوت دی ہے، دوسرے لمحے میں انہوں نے لبیک کہا ہے۔ یہ درمیان والا ان سرداروں کے لیے ایک مواد تھا کہ جو ابھی باہر ملے ہیں اور کہہ رہے تھے کہ فیصلہ ہمارے حق میں ہونا چاہیے، فرمایا اب عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے کریم اور میرے پیارے دوست، آپ اللہ کے رسول ہیں تو آپ کی دلیل کیا ہے؟ فرمایا الشیخ الذی لقیتہ بالیمن، میری دلیل وہ شیخ ہے جن سے تم یمن میں ملے ہو، الشیخ الذی لقیتہ بالیمن، جن سے تمہاری یمن میں ملاقات ہوئی ہے۔ اب دیکھیے کہاں تک احقاق حق کر دیا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، کم من شیخ لقیتہ، میں کسی ایک شیخ سے تو نہیں ملا، میں تو بہت سے شیوخ سے ملا ہوں وہاں پر، آپ کس شیخ کی بات کر رہے ہو؟ فرمایا الذی افادک ابیاتن، ابو بکر اسی کی جس نے تجھے میرا قصیدہ دے کے بھیجا ہے، انہی کی بات کر رہا ہوں۔ چالیسویں سال میں طلوع صبح صادق کی کرنوں کو دیکھیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبوت کر رہے ہیں، یمن تک پیغام پہنچے ہیں، یمن تک خوشبو پہنچ چکی ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اب قریش کو ملتے ہیں، فرمانے لگے، لوگوں تم آنا چاہو تو جلدی کرو،
मैं तो अब यहां से सर नहीं उठा सकता। जो शख्स यहां मक्का शहर में बैठ के यमन की खबरें सच्ची देता हो, वो फर्श पे बैठ के अर्श की भी खबरें सच्ची देता है। इल्मे गैब शरीफ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अताई इल्मे गैब, यहां पर हजरत जिब्रील अलैहि सलाम के बाद बाकायदा तज़किरा हुआ कि वो मेरे पास अबू बकर आते जाते हैं, मेरे साथ सारी खबरें पहुंचाते रहते हैं, मैं तुझे बता रहा हूं वही शेख जो तुम्हें मेरे शेर सुना रहे थे, मैं उनको अपनी नबूवत की दलील बता रहा हूं। तो ये गैब पर वाकिफ होना, यह तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह की अता से एक मौजज़ा है, और इतना बड़ा मौजज़ा है कि इस उम्मत के सरफ़रिश्त इंसान ने कलमा पढ़ा है तो इस मौजज़े को दलील बनाया है। अब देखिए सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जिस वक्त इस बात को सुन लिया, फरमा हाथ यदा का उबाही का, फिर महबूब हाथ आगे करो ताकि मैं बैत हो जाऊं, मैं अपने आप को वक्फ करता हूं। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान नबूवत फरमा रहे हैं और महबूब अलैहिस्सलाम की नबूवत की खुशबू तुरुए सुबह सादिक के साथ ही दूर दूर तक पहुंच चुकी है। यहां तक कि अबू नुएम ने दलालुन नबूवा जो उनकी किताब है उसमें रिवायत किया है कि उमान का एक इंसान जिनका नाम हजरत माजन रदी अल्लाह तआला अन्हु है, वो कहते हैं कि मैं इंतहाई दर्जे का बुत परस्त था, इतना कि बुत हमारे घर था और लोग दूसरे भी आके उस बुत की पूजा करते थे, मेरा वालिद बुत का मुतवल्ली था। तो एक दिन हमने उस बुत के लिए कुर्बानी की, जब गोश्त हमने काटा उसके पास, बाकी लोग आगे पीछे हो गए तो वो बुत बोल पड़ा, उसने कहा जहर अल खैर व बतन शर, खैर जहर हो गया और शर छुप गया। वो ऐसा नबीयुम मिन मुदर बिदीनिल्लाहिल अकबर, कि मुदर कबीले से ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान ऊपर जाके मुदर की शाख है, उससे एक नबी मबूस हो गए हैं और वो अल्लाहु अकबर की सदाएं बुलंद कर रहे हैं, अल्लाह का दीन ले आए हैं। अगर तुम ये चाहते हो कि तुम महफूज हो जाओ, दा नहीतम मिन हजर लिकै तत्तकै मिन नार शकर, ये घड़े हुए बुत को छोड़ दे ताकि खुदा तुझे जहन्नम से महफूज कर दे। ये हक है कि जिस बुत को लोगों ने घर रखा था शिर्क के लिए, वो भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर दे रहा है और वो भी ऐलान तौहीद कर रहा है कि अगर तुम बचना चाहते हो मुझे पूजना छोड़ दो, मेरे सजदे छोड़ दो, नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जलवा गरी हो गई है, वो मुदर कबीला से ताल्लुक रखते हैं और उनको मानोगे खुदा तुम्हें जन्म से महफूज कर देगा। याद रखना कुरान मजीद बार बार कहता है माला यदुर्रो व माला यनफाओ, उस बुत को क्यों पूजते हो जो ना नफा देता है ना नुकसान देता है, ला यनफाउहुम वला यदुर्रुहुम, इस तरह की बहुत सी तरकीबें कुरान मजीद में मौजूद है, ना नफा देता है ना नुकसान देता है। तो फिर ये बुत जो था क्या इसने कोई नफा नहीं दिया, वो बोल रहा था और दावत तबलीग की और तबलीग का अल्लाह की तौहीद का पैगाम दे रहा था। तो मेरे भाइयों इस सिलसिले में एक कौम ने इस माने को इस कदर नफा नुकसान बुत नहीं दे सकते इसको इस कदर मुबम कर दिया है कि खुद इस बात को उन्होंने चूंकि आगे चस्पा कहीं जाके और करना होता है, जो असल बुतों की मुसम्मत है वो दरपर्दा हो गई है। अब सोचो तो सही कि बार बार ये कहा जा रहा है ये ना नफा दे सकते हैं ना नुकसान दे सकते हैं, तो फिर तो वो न्यूट्रल हुए, जो नुकसान ना दे सके जिसका कोई नफा भी ना हो नुकसान भी ना हो वो तो गुजारे वाला अच्छा खासा होता है। सरफरिश्त तो वो बुरा है जो नफा ना दे और नुकसान दे, और अच्छा वो है जो नफा दे और नुकसान ना दे, और दरमियान दरमियान वो है जो ना नफा दे सकता है ना नुकसान दे सकता है। तो अब बार बार इस लफ्ज को इसका उसलूब पेश किए बगैर पेश किया जाता है, इस अंदाज से तो पता चलता है कि बुत जो है वो बेजरर है, आखिर अगर नफा नहीं देते तो फिर नुकसान भी नहीं देते। तो ऐसे लोग अब माशरे में जो आदमी
गरीब है, किसी को कुछ नफा नहीं दे सकता, तो कहते हो नुकसान भी तो नहीं देता। अच्छा है, नुकसान किसी को नहीं देता, अगरचे फायदा नहीं कर सकता तो नुकसान भी नहीं करता। हालांकि बुतों की यह हैसियत नहीं है, बुत तो 100% रजील है और 100% बुरे हैं, और किसी लिहाज से भी उनके बारे में कोई नरम गोशा और उनकी हैसियत को मुतवस्सत बना के पेश करना, यह तो कुरान मजीद का मजाज हो ही नहीं सकता। तो मतलब क्या है? कुरान मजीद कहता है ये बुत ऐसे नहीं है कि तुम इबादत करो तो फिर तुम्हें नफा दे और ना करो तो फिर तुम्हें नुकसान दे। ये मतलब है कि इबादत करने पर नफा नहीं दे सकते और ना करने पर नुकसान नहीं दे सकते। कि तुम समझो कि अगर हमने ना कही ये रूठ गए तो हमें नुकसान दे लेंगे। फरमाया इबादत करोगे तो इनमें नफा देने की सलाहियत नहीं, और इनकी नहीं करोगे तो ये ना समझना कि ये तुम्हारा कुछ बिगाड़ लेंगे, ये कुछ नहीं कह सकते। वरना जब हर पत्थर खुदा की बात सुनाता है तो वो पत्थर भी बोल सकता है। तो बुत जो बोला था बहसियत बुत बुत नहीं, अगर बहसियत बुत होता तो फिर अपने आप को तो महफूज करता। वो बोल रहा था और अपने तोड़ने का पैगाम सुना रहा था कि मुझे तोड़ दो, इस वास्ते कि मुझे जिस पत्थर से तुमने बनाया है उस पत्थर के खालिक की तरफ तुम्हें मैं बुला रहा हूं। बुत बोला है, बुत और बहसियत हजर उसका भी एक नफा था। बुत ने कहा कि मुझे बुत ना समझो, मुझे बुत ना बनाओ, मुझे तोड़ दो, इस वास्ते कि मुझे जिस पत्थर से तुमने बनाया है हर दर्रा उसकी तौहीद का नगमा गाता है, तो मैं भी उसी की मखलूक हूं। तो हमने मुझे क्यों सजदों के लायक बना लिया? सजदों के लायक सिर्फ उसकी जात है। और आखिरी नबी तशरीफ ले आए हैं, जैसे दूसरे पत्थर उनको सलाम करते हैं तो मैं भी उन्हीं की बोली बोल रहा हूं। मुझे तोड़ के गवाही दे दो कि हमने उसकी तौहीद का और महबूब की रिसालत का झंडा बुलंद कर लिया है। जब ये बात हुई माजन कहते हमने कोई तवज्जो नहीं दी। फिर मौका आया, कोई ईद थी तो फिर हमने कुर्बानी की। कुछ दिनों के बाद ही फिर उससे आवाज आई, कहता इस्मा वला तजहल, बात मेरी गौर से सुन और बेवकूफ ना बन। हाजन नबीयुल मुरसल, ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेज दिए गए हैं, उन्होंने ऐलान नबूवत कर दिया है। आनन बिही कै तो दल अन नारिन तुशल, ये अल्फाज थे उसके कि तू बेवकूफ ना बन, मेरी बात गौर से सुन। आमिन बिही, वो नबी आ गए हैं तू उन पे ईमान ले आ। आमिन बिही, अबू नुएम ने हिलिया में सनद के साथ इसको लिखा है। हजरत माजन फिर सहाबी बनने वाले हैं और खुद सरकार के सामने जाके इस बात का इकरार कर रहे हैं कि लोग जिनको पूजते हैं वो भी पूजने वालों से बेजार है, तुम्हारी ही बात करते हैं। माजिन कहते हैं दूसरी मर्तबा उसने मुझे झिड़की भी दी, इस्मा वला तजहल, सुन और बेवकूफ न बन। हासन नबीयुल मुरसल, आमिन बिही, इन पे ईमान ले आ। फायदा क्या होगा? तो दल अन्नारिन तुशगल, जिस आग को जहन्नम में भड़काया जा रहा है इनका कलमा पड़ेगा तो उस आग से तू बच जाएगा। हजरत माजिन रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं ये दूसरी बार थी। अब मैं मुतहय्यर हुआ कि ये कौन सी खबर है, कौन सी दावत है और कैसा मुझे पैगाम दिया जा रहा है। इतने में कहते एक इंसान हिजाज से वैसे आया था, मेरी मुलाकात हुई एक दो दिनों में। तो मैंने पूछा कि इस तरह की बात और नबी मुरसल का पैगाम अब बुत भी दे रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि वाकई हरम शरीफ से एक शख्सियत ने नबी होने का ऐलान किया है, उनका इस्म शरीफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हजरत माजिन रदियल्लाहु तआला ने कहते हैं मैं उठा, मैंने हथौड़ा पकड़ा, बुत के टुकड़े टुकड़े किए और मैं महबूब अलैहिस्सलाम की तरफ सवारी पे सवार होकर चला गया। उमान से मैं चला और मैं मक्का शरीफ पहुंचा। रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मैं जब पहुंचा, अगरचे पहले मैं जानता नहीं था मगर इतना तारफ मुझे हो चुका था। आप महबूब अलैहिस्सलाम के रुखे अनवर को देखकर
और चेहरा को देखकर, सरकार के पैकर को देखकर कहते हैं मैंने इस तरह पहचाना जिस तरह मैं काफी देर से इस शख्सियत से वाकिफ था। मैं पहुंचता गया और मैंने महबूब अलैहिस्सलाम की खिदमत में अपने आप को यूं पेश किया कि बरादरी भी छोड़ता हूं, घर बार छोड़ता हूं, हर चीज छोड़ता हूं, तुम मिल गए तो दौलते कौनैन मिल गई, उठते नहीं है हाथ मेरे इस दुआ के बाद। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं कलमा पढ़ने आया हूं। महबूब अलैहिस्सलाम ने नाम बताए बगैर नाम लेके इस्तकबाल किया, मरहबा कहा, माजिन तुझे मैं खुश आमदेद कहता हूं। हजरत माजिन कहते हैं मैंने जब दरिया रहमत जोश में देखा तो मैंने कई सालों के अपने मर्ज जो है उनका इलाज चाहा, ईमान मुझे नसीब हो गया। मैंने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब आपसे मैं क्या छुपा सकता हूं, मैं अहदे जाहिलियत में बदकार भी था, मैं लहवो लाभ में डूबा हुआ था, मैं गाने बजाने का धनी था और इस तरह के हराम खोर था और मेरे अंदर किसी किस्म की कोई इज्जत नहीं थी, कोई हया नहीं था, ये सारी चीजों से मैं महरूम था। आज तुम्हारे कदमों में आया हूं, तेरे दामन में छुपे चोर अनोखा तेरा, अब आपके पास आया हूं, आप मेरा इलाज भी फरमा दे। और मेरे पास औलाद भी नहीं, आप मुझे अल्लाह से बेटा भी दिलवा दे। अबू नुहैम ने हिलिया में लिखा है, इब्न जौजी ने अल वफा में लिखा है कि जिस वक्त उन्होंने हजरत माजिद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ये दुआ के लिए कहा तो महबूब अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाए, लब वाह हैं, आंखें बंद हैं, फैली हैं झोलियां, कितने मजे की भीख तेरे पाक दर की है। अल्लाहुम्मा अब दिल हो बितरबे किरातल कुरान, ए अल्लाह ये माजिन जो दिन रात गाने बजाने में मसरूफ रहता था, इसको गाने बजाने की बजाय किराते कुरान का इनाम अता फरमा दे। अब दिल हो बितरबे किरातल कुरान, अब इसको गवैया न रहने दे और गवैयों का शौकीन न रहने दे, ऐ अल्लाह इसको किराते कुरान से मुनव्वर फरमा दे। अल्लाहुम्मा अब्दिल हु बिल हराम अल हलाल, इसके पेट में जो हराम जाता था वो धो दे और आइंदा इसको लुक्मे हलाल अता फरमा दे। वल वकाहत अल हया, इसको जो बेशर्मी इसमें मौजूद थी ऐ अल्लाह उसकी जगह हया अता फरमा दे। वल अहरे अल इफ्फा, इसका किरदार जो बुरा था ये बद किरदार था, अब ये मेरे पास आ गए हैं, इनको इफ्फत और पाक दामनी अता फरमा दे। अल्लाहुम्मा हबलहू वल्दन सालिहा, अब ये माजिन मेरा है, इसको नेक बेटा भी अता फरमा दे। ये आगाज है ऐलान नबूवत का, खुशबू उम्मान तक पहुंची है, उम्मान से पहुंचे हैं मदरसे माजिन। कहते लोगों ये ना कहना कि सिर्फ दुआ हुई थी, मैं खुद बता के जा रहा हूं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दुआ की है, अब मुझे जब भी जौक महसूस होता है और मैं अपने आप को चाशनी में डालना चाहता हूं, मुझे कभी भी म्यूजिक में इतनी चाशनी नहीं मिलती थी जितनी अब तिलावत कुरान में मिलती है। कुरान पढ़ता हूं तबीयत खुश होती है, अब हराम से नफरत हो गई है, हलाल की तरफ मायल हो गया हूं, बेशर्मी बिल्कुल, अपनी मौत आप मर गई है, अल्लाह ने हया की चादरें मुझे अता फरमा दी है। और साल गुजर गए थे, मेरे हां बेटा पैदा नहीं होता था, सरकार की दुआ से मुझे फूलों जैसा बेटा भी मिल गया है। मोहतरम संग हजरत, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का शरीफ में ऐलान नबूवत कर रहे हैं और शाम तक खुशबू पहुंची है। इब्ने कसीर ने अलबदाया व निहाया में यह लिखा है कि रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत से 2 साल कबल एक शख्स शाम से चला और मदीना शरीफ पहुंचा, जो उस वक्त यसरब कहलाता था। मदीना शरीफ का कबीला बनी कुरैजा, जो कि यहूदियों का कबीला था और बाद में उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, वहां आके उस शख्स ने रहना शुरू कर दिया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी ऐलान नबूवत नहीं किया था, 2 साल कबल वो शख्स शाम से चल के आया, उसका नाम इब्ने लहबान था
اور وہ ان لوگوں کے پاس شام میں آ کر بنی قریظہ کے پاس آ کر حجاز میں رہ رہا تھا. اس روایت کے راوی حضرت سالبہ بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, اور ان کا مقصد بھی یہ ہے کہ میں بتاؤں کہ مجھے اسلام کی دولت کیسے میسر آئی. سالبہ بن سعید کہتے ہیں کہ وہ اتنا پائے کا انسان تھا کہ ہمیں آج پانچ وقت کے نمازیوں میں بھی وہ منظر نہیں آتا جو اس وقت اس کی نماز میں منظر نظر آتا تھا, اور اتنا نیک انسان تھا. کننا اذا قحطنا عن المطر, جب ہم کاک زدہ ہو جاتے تھے اور بارش نہیں ہوتی تھی تو ہم اس کے پاس جاتے تھے اور کہتے تھے اخرج فاستسقی لنا, باہر چلو ہمارے لیے بارش کا بندوبست کرو. اتنا خدا رسیدہ وہ انسان تھا, جب ہم جا کے دعا کے لیے کہتے تھے اور یہ کہتے تھے ہمارے لیے بندوبست کرو تو کچھ وقت ان کی کچھ شرائط تھی ہم وہ پوری کرتے تھے تو وہ باہر نکلتے تھے. حضرت سالبہ بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں لم یبرح مجلسہ الا حتی یمر السحاب ویسقی, جب بھی ہم نے انہیں یہ کہا ہے اور وہ باہر نکلے ہیں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ انہوں نے بارش مانگی ہو اور اسی مجلس میں بارش کا نزول نہ ہوا ہو. یوں ہی وہ بارش کی دعا کرتے تھے اسی مجلس کے اندر بارش کا نزول ہو جاتا تھا. اب وہ کہتے ہیں یہ ایک دو مرتبہ کی بات نہیں, ہم نے متعدد بار ان سے یہ کہا اور متعدد بار انہوں نے دعا کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول کیا, اور جو بھی مانگنے والوں کا نظریہ عقیدہ تھا ان کے بارے میں وہ دعا کرتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ بارش کا نزول کر دیتا تھا. کہتے ہیں جب سالبہ بن سعید کہتے ہیں ان کے وصال کا وقت قریب آ گیا تو ایک دن انہوں نے ہم سب کو اکٹھا کر کے کہا, چونکہ ہم بڑے معتقد تھے ان کے, کہنے لگے اترونا ما اخرجنی من ارض الخمر والخمیر الى ارض الجوع, اے بنی قریظہ والو کیا تم نے کبھی یہ سوچا ہے کہ میں اتنی خوشحال زمین سرسبز و شاداب شام کی چھوڑ کے یہ بھوک والے علاقے میں کیوں آیا ہوں؟ من ارض الخمر والخمیر, شراب والی زمین جہاں انگور بھی ہے کھجور بھی ہے اور بہت کچھ ہوتا ہے, اور یہاں ارض الجوع بھوک والی زمین میں آ گیا ہوں. یہ جو مدینہ شریف کو عظمتیں ملی ہیں برکتیں ملی ہیں یہ تو سرکار کی اس دعا کا حصہ ہے جو فرمایا تھا اللہم اجعل بالمدینہ ضعفی ما جعلت بمکہ من البرکہ, اے اللہ جتنی برکتیں تو نے مکہ شریف کو دی ہیں اس سے ڈبل مدینہ کو عطا فرما دے. لیکن ابھی تو سرکار نے اعلان نبوت بھی نہیں کیا تھا, اس وقت جو منظر تھا یثرب کا اس کے لحاظ سے وہ شام کے عظیم مرد کہہ رہے تم نے کبھی سوچا کہ میں نے شام کا وہ علاقہ چھوڑا اور یہاں بھوک والی زمین میں آ گیا ہوں, میں کیوں آیا ہوں؟ تو حضرت سالبہ بن سعید رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں ہم نے کہا آپ ہی جانتے ہیں ہمیں تو کوئی خبر نہیں, ہم تو صرف یہ ہے آپ سے متاثر ضرور ہیں اور آپ کا ہم اس قدر آپ کے بارے میں ہمارا نظریہ ہے کہ بارش نہیں ہوتی, آپ سے کہتے ہیں آپ جو کچھ کرتے ہو بارش ہو جاتی ہے, ہم آپ کو عظیم سمجھتے ہیں لیکن آپ کیوں آئے ہو اس سلسلہ میں ہمیں کوئی خبر نہیں ہے. حضرت سالبہ بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب ہم نے یہ کہا تو فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کے الفاظ میں ان کا جواب یہ تھا نگاہ لطف کے امیدوار ہم بھی ہیں, لیے ہوئے یہ دل بے قرار ہم بھی ہیں, میں شام سے آیا ہوں انما قدمت ہذہ البلدۃ لاتوقف خروج نبی آخر الزمان, میں وہاں سے چل کے شام سے اس زمین پہ آیا ہوں, میں انتظار کر رہا ہوں اس پیغمبر کے اعلان نبوت کا کہ جن کا اعلان نبوت کا زمانہ بالکل قریب آ گیا ہے, وہ ہذہ البلدۃ مہاجروہا, اور یہ زمین وہ ہے جہاں وہ ہجرت کر کے تشریف لائیں گے, میں انتظار بھی ہوں. ابھی انہوں نے اعلان نبوت نہیں کیا, میں دور سے یہاں پہنچ چکا ہوں اور انتظار کر رہا ہوں وہ کب اعلان نبوت کرے کہ میں پہنچوں قدم چوموں اور میں ان کا کلمہ پڑھ لوں. میرے یہاں آنے کی وجہ صرف اور صرف یہ تھی میں نے کتنی دیر سے
उनकी खुशबू को महसूस कर रखा था और मैं मुंतजर था कि किस वक्त वो ऐलान करते हैं। मैं यहां जितने लम्हे भी गुजार रहा हूं, हर लम्हा उनकी इंतजार में गुजार रहा हूं। وَكُنْتُ أَرْجُو أَنْ يُبْعَثَ فَأَتَّبِعُهُ, मैं ये इंतजार कर रहा था, मुझे उम्मीद है और मुझे उम्मीद थी कि वो ऐलान करें और मैं उनका मुक्तदी बन जाऊं, उनका मुती बन जाऊं, उनका सिपाही बन जाऊं। मैं उनको मानने के लिए मुंतजर बैठा हूं और कई साल गुजर गए हैं मुझे शाम में इंतजार करते करते, और कई शास जहां भी आए हुए मुतद्दद माह मुझे गुजर गए हैं तुम्हारे पास रहते हुए। मैं यही सोच रहा हूं किस वक्त वो ऐलान फरमाएंगे और मैं उनकी खुशबू सूंघता हुआ, उनका कलमा पढ़ता हुआ, उनका मुकल्लिद और मुक्तदी बन जाऊंगा। कहते हैं अब वक्त उनके आने का करीब आ गया है कि वो ऐलान नबूवत कर दें, लेकिन मेरे जाने का वक्त करीब आ गया है। ऐ या माशरा यहूद, ऐ यहूद तुम मुझे जानते हो, मेरा किरदार तुम्हारे सामने है और मेरे इख्तियारात और अल्लाह के साथ मेरा राबता तुम मानते हो। जब बारिश नहीं होती तुम मेरे पास आते हो। ये याद रखो, जिनके मंगते का ये हाल है उस सखी का हाल क्या होगा, जिनके उनके इंतजार में मैं रहता हूं और मैं उनके लिए तड़प रहा हूं और तुम मुझे अजीम समझते हो और मेरे पास आके मांगते हो और मैं उनके इंतजार में बैठा हूं। अब मुझे महसूस हो रहा है मैं दुनिया से जाने वाला हूं। ऐ यहूद याद रखना, जिस वक्त वो ऐलान नबूवत करें फस्तबिकुन्ना इलैहि, तो जल्दी से उनको मान जाना, उनके बारे में तशवीश में मुबतला न रहना। इन्नहु नबीयुन युबअसु, वो ऐसे नबी है जिनको ये ऐलान देके भेजा जाएगा। किस तरह बिसैफ व सबी ज़िरारी फिमन खालफहू, जो उनकी शरीयत होगी जो उनका कलमा नहीं पढ़ेगा उसको काट दिया जाएगा और उनके बच्चों को कैदी बना लिया जाएगा। लिहाजा ये ऐसी जामे शरीयत वाले पैगंबर जो जिहाद का माटो लेके आने वाले हैं, ऐ यहूद तुम्हें मैं वसीयत करके जा रहा हूं, जो ही वो ऐलान नबूवत करते जाए तुम्हें किसी परखने की और मजीद किसी चीज को देखने का इंतजार नहीं करना चाहिए, मेरी बात मानते हुए फौरन उनके दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाओ। हजरत सलवा बिन सईद रजी अल्लाह तआला नो कहते हैं ये पैगाम दिया और वो दुनिया से चले गए। हम बनी कुरैजा वाले साल गुजरते गए, भूल गए। हरम शरीफ से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत कर दिया और फिर मक्की जिंदगी का दौर भी गुजर गया। हमें वो वसीयत याद न रही कि हमने तो पहल करनी थी और जल्दी कलमा पढ़ना था, हम भूल गए। बिलआखिर वो दिन आया जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने हमारे बनी कुरैजा के किले का मुहासरा कर लिया। सरकार मदीना शरीफ में तशरीफ ले आए और यहूदियों के खिलाफ जंग का ऐलान किया और बनी कुरैजा के किले का जिस वक्त मुहासरा किया तो फिर हमें ख्याल आया कि हमें तो बता के गए थे वो शेख कि वो नबी ऐसे होंगे जो जिहाद करेंगे और जो नहीं मानेगा उसको कत्ल कर दिया जाएगा और बच्चों को कैदी बना लिया जाएगा। हम सबको जिस वक्त ये बात महसूस हुई हमने फौरन सुलो का नारा लगाते हुए नीचे आने की दरखास्त पेश कर दी कि हमें एक मर्तबा आपकी ज्यारत दरकार है, हमें नीचे आफियत के साथ उतर जाने दो। कहते हमने किला खाली करते हुए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिरी देते हुए सरकार का कलमा पढ़ लिया। यह हजरत सलवा बिन सईद रजी अल्लाह तआला नो जो बनी कुरैजा के यहूदी थे और उस वक्त उनके पास शाम के बिन लहबान आए हुए थे और सरकार के ऐलान नबूवत से दो साल कबल उन्होंने जो पैगाम दिया था और जो बातें बताई थी और फिर वक्त वफात उन्होंने कहा था कि अब बिल्कुल वो वक्त करीब आ गया है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान नबूवत करने वाले हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर देकर वो दुनिया से चले गए हैं। ये 40वें साल की आमद थी, खबर दे गए हैं, शाम तक खुशबू पहुंची हुई है और फिर ये लोग इस बात के गवाह बन गए कि वाकई जो उन्होंने हमें तारुफ करवाया था रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस तारीफ के मुताबिक मजीद हमने खुद भी देख लिया और बात बिल्कुल सच्ची निकली और उसी तारीफ की बुनियाद पर
अल्लाह तबारक व ताला ने हमें दौलत इस्लाम से माला माल फरमा दिया। यहूद का इस सिलसिला में बाकायदा एक बहुत बड़ा इस सिलसिले का एक निसाब है जो उन्हें बार बार कहा गया था, बार बार वो खुद बोलते थे। कुरान कहता है वकानु मिन कब्लु यस्तफ्तिहून अललदीना काफरू, कि जिस वक्त यहूदियों की किसी के साथ जंग होती थी तो वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके अल्लाह की मदद चाहते थे और कहते थे इनके सदके में हमें फतह अता फरमा दे, और जब भी उन्होंने मदद मांगी है अल्लाह ने तब ही उनकी मदद फरमा दी है। लेकिन कुरान कहता लम्मा जाहुम मारफू कफरू बिही, बड़े बदतीनत निकले जिनके सदके में पहले फतह मांगते थे, फलम्मा जाहुम मारफू जब आए उनके पास वो जिन्हें वो पहचानते थे, कफरू बिही फिर माना नहीं है, फिर इनकार करके हैं। और फिर रसूल अकरम नूरम दशम शफीय मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात पर उन्होंने बकायदा बातें की हैं, और यहां तक कि जो मुशरिकीन थे जिनको यहूदी कहते थे कि नबी आखिरुज़्ज़मान हरम से तशरीफ लाएंगे, ऐ मुशरिकीन याद रखो हम उनके साथ मिलकर तुम्हें यूं कत्ल करेंगे जैसे कौम आद और इरम को तय पाला कर दिया गया था और नेस्तो नाबूस कर दिया गया था। वो मुशरिकीन जिनको धमकी दी जा रही थी वो कहते हमने कलमा पढ़ लिया और हमने कहा तुम तो हमें कहते थे कि वो नबी आने वाले हैं और हम उनके साथ मिलके तुम्हारे खिलाफ जिहाद करेंगे, आज हम उनका झंडा लेके आगे बढ़ रहे हैं और तुम्हें क्या हो गया है, तुमने पहले खबरें दी थी और पहले बातें भी कर रहे थे और इन्हीं के नाम से मदद चाहते थे। तो एक का जवाब ये था, असल में हम समझते थे कि वो शायद हमारे खानदान के होंगे और हमारी कौम के होंगे, लेकिन ये तो दूसरी कौम से आ गए हैं इस वास्ते हम इनका कलमा नहीं पढ़ रहे। लेकिन ये देखो एक किस्म की बदनसीबी, और उन लोगों के अंदर जो आखिर तक डटे रहे अपने कुफर जहालत पर, ये उनका एक वहम था और महज उनका एक वसवसा था, मगर ये बिल्कुल बातिल बात थी क्योंकि नबी अकरम नूर मुजस्सम शफीय मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बगैर किसी कौमियत के, बगैर किसी वतनियत के एक ऐसा जामे पैगाम दिया जो शर्क व गर्ब और शिमाल व जनूब को अपने इहाते में लेने वाला था, बल्कि ये रिसालत तो ऐसी थी जिसका फर्शी भी कलमा पढ़ रहे थे, अर्शी भी कलमा पढ़ रहे थे। रसूल अकरम नूरे मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के अपने ऐलान नबूवत के वक्त जिंदगी मुबारक के 40वें साल के आगाज में जिस अंदाज से अपने पैगाम को आगे बढ़ाया है और बिलखसूस पहली वाहिज का नजूल, ये इंशाल्लाह तबारक व ताला हमारे आइंदा सीरत के मौजू का मुस्तकिल हिस्सा होगा कि जिस वक्त हिरा का नूर फैल रहा था उस वक्त की कैफियत क्या थी। वाखिरु दावा या अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।